एक गाय पेड़ के नीचे खड़ी थी। तभी उसे शहद की खुशबू आई। उसने ऊपर देखा, छत्ता लटका था। लालच में आकर मुंह मार दिया शहद में, पर मधुमक्खियां गुस्सा हो गईं। पूरी फौज ने हमला कर दिया। बेचारी गाय भागी भागी चिल्लाने लगी, भैं भैं। तभी एक आदमी आया, फटाफट रेस्क्यू टीम को बुलाया। टीम आई, गाय को बचाया, इलाज किया। अब गाय ठीक है, लेकिन अभी भी रो रही है, क्योंकि आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया है। यार, इतना तो बनता है ना? तो फिर कर दो ना यार।